Assalamu alaikum and very good morning to all my dear students. How are you all? Come back to your English study. Today in class 2 subject English, I am going to read and explain you unit number 2, I want. Students, in this video, I will teach you how to read. Okay? So, everyone, you will open your Marigold textbook. Open your page number 29. Everyone, you will keep finger where I am reading and listen me carefully which word, how you will pronounce, right? I want. W-A-N-T, want. Want means wish, right? Want का meaning होता है ख्वाहिश, right? So what is the theme of this lesson? Students, in this lesson there is one little monkey and he wants something. For example, if we see someone and if we see anything good in someone and we wish that if I have like him or her, agar mere paas uske jaisa hota. Same here in this lesson, this little monkey also thinks like that. He looks at other animals and he thinks that if I will look like them. वो दूसरे animals को देखता है ये little monkey और वो think करता है कि काश मैं भी ऐसा हो, मैं भी इनके जैसा दिखूं. So ये monkey कुछ want करता है, right? ये lesson में. So let's see what he want. ये monkey क्या want करता है, क्या उसे चाहिए. I want to be big, says little monkey. I want to be strong. I want, W-A-N-T, want to be big, B-I-G, big, means मुझे बड़ा बनना है, says little monkey, L-I-T-T-L-E, little means small, छोटा, and monkey, monkey तो आपने देखा ही होगा, here you can see, this one is little monkey, right? So ये monkey क्या कहता है, I want to be big, मुझे बड़ा बनना है. I want to be strong. फिर ये monkey क्या कहता है, मुझे कैसा बनना है, strong. What is the meaning of strong? Strong का meaning क्या होता है, powerful, ताकतवर. Okay, so strong की spelling क्या है, S T R O N G, strong. I want to be strong, मुझे मजबूत बनना है, powerful बनना है, right? I want to be big, says little monkey. I want to be strong. Now come to next paragraph. A wise woman hears him. Wise, wise का meaning क्या होता है, समझदार, right? Knowledgeable, W-I-S-E, wise. Woman,
woman, woman. You can see here, this one is woman, right? ये woman है. A wise woman hears him. H-E-A-R-S, hears. Hears means सुनना. So, एक वाइज वुमन थी, समझदार वुमन, उसने ये मंकी की बात सुन ली. कौन सी बात? आई वॉन्ट टू बी बिग, आई वॉन्ट टू बी स्ट्रॉन्ग. ये मंकी बोल रहा था ना कि मुझे बड़ा बनना है, मुझे स्ट्रॉन्ग बनना है. सो ये वाइज वुमन ने ये बात सुन ली. सो उसने क्या बोला? टेक दिस मैजिक वॉन्ड, सी सेज, एंड All your wishes can come true. So, ये wise woman ने बोला कि take this magic wand. M-A-G-I-C, magic. Magic का meaning क्या होता है? जादुई. And wand, W-A-N-D, wand. Wand means stick. You can see here, this one is magic wand, right? So, wise woman ने क्या बोला? Take this magic wand. ये जो magic wand है वो ले जाओ, जादू स्टिक ले जाओ. She says, and all your wishes can come true. Wishes, W-I-S-H-E-S, wishes. Wishes means desire, ख्वाहिश. Okay? ये monkey की ख्वाहिश थी, wishes थी कि मुझे बड़ा बनना है, मुझे स्ट्रॉन्ग बनना है. सो उसको क्या बोलते हैं? विश. सो ये वाइज वुमन ने बोला कि ये जादू स्टिक ले जाओ, मैजिक वॉन्ड ले जाओ, और आपकी जो भी ख्वाहिश है वो फिनिश हो जाएगी. कम्स ट्रू मीन्स जो भी ख्वाहिश है वो फिनिश हो जाएगी, राइट? अ जिराफ कम्स बाय, G-I-R-A-F-F-E, जिराफ. सो एक जिराफ वहां से पास होता है. He stretches his long neck. He eats the sweet leaves at the top of the trees. सो ये जिराफ ने क्या किया? He stretches his long neck. जिराफ की नेक कैसी होती है? लॉन्ग. ओके, हैव यू एवर सीन जिराफ? जिराफ की गर्दन, नेक मींस गर्दन, तो जिराफ की गर्दन लंबी होती है, राइट? व्हाट इज द मीनिंग ऑफ स्ट्रेचिस? स्ट्रेचिस मींस खींचना. एस टी आर ई टी सी एच ई एस, स्ट्रेचिस. स्ट्रेचिस का मीनिंग होता है खींचना. सो जिराफ वहां से पास हो रहा था, तो जिराफ ने क्या किया? उसने अपनी लंबी जो नेक थी, गर्दन थी, उसको स्ट्रेच किया, खींची. ओके, ही ईट्स द स्वीट लीव्स एट द टॉप ऑफ द ट्रीज. सो जिराफ ने क्या किया? ही ईट्स. ईट्स का मीनिंग क्या होता है? खाना. E-A-T, it means खाना और eats. So उसने क्या खाया? The sweet leaves at the top of the trees. Sweet means मीठे and leaves. Leaves means पत्ते. पैर के जो पत्ते होते हैं ना, उसको leaves बोलते हैं. ये leaf का plural form है leaves, right? So ये जिराफ ने क्या किया? अपनी गर्दन खींची और जो पैर के टॉप पे, टीओपी टॉप, टॉप मींस जो ऊपर होते हैं, वो पैर के टॉप पे जो स्वीट लीव्स थे, मीठे पत्ते थे ट्रीज के, वो खाए जिराफ ने. कैसे? क्योंकि उसकी नेक जो है, गर्दन जो है वो लंबी होती है. सो उसने स्ट्रेच किए और जो स्वीट लीव्स थे वो खाए पैर के ऊपर. तो ये किसने देखा? ये लिटिल मंकी ने ये देखा. सो ये क्या कहता है? आई वॉन्ट अ लॉन्ग नेक, सेज लिटिल मंकी. पॉप,
POP, means ये लिटल मंकी ने बोला कि मुझे भी ऐसी लंबी गर्दन चाहिए, लॉन्ग नेक। सो क्या होता है, ये लिटल मंकी की नेक हो जाती है जिराफ जैसी लंबी। ओके, यू कैन सी हियर इन दिस पिक्चर, देखो ये मैजिक स्टिक से उसकी जो नेक है वो लंबी हो जाती है। फिर नेक्स्ट क्या होता है, हिज नेक ग्रोस लॉन्ग जस्ट लाइक द जिराफ्स। सो ये लिटल मंकी की नेक कैसे हो जाती है, लंबी हो जाती है कैसे, जिराफ जैसी, राइट। लिटल मंकी इज हैप्पी, ये जो छोटा मंकी था वो हैप्पी हो गया, खुश हो गया कि चलो मुझे तो जिराफ जैसी लॉन्ग नेक चाहिए थी और मेरी हो गई लॉन्ग नेक, राइट, जिराफ जैसी। सो वो हैप्पी हो गया। सो उसकी ये फर्स्ट ख्वाहिश फिनिश हुई। देन फिर क्या होता है, एन एलिफेंट कम्स डाउन टू द रिवर। ओके, फिर वहां से एक एलिफेंट पास होता था। एलिफेंट की स्पेलिंग क्या है, ELEPHANT, एलिफेंट, राइट। सो वहां से एक एलिफेंट पास हो रहा था, उसने क्या किया एलिफेंट ने, ही फिल्स हिज ड्रम विद वॉटर, ही ब्लोज इट ऑल ओवर हिमसेल्फ। आई वॉन्ट टू डू दैट टू, सेज लिटल मंकी। ओके, सो वो जो एलिफेंट था वो वहां से पास हो रहा था, तो उसने क्या किया, He fills his trunk with water. Fills means भरना, okay? डालना। उसने क्या किया? He fills his trunk with water. उसकी जो trunk थी elephant के पास क्या होता है? Trunk होती है, right? Sund. तो उसने elephant ने अपनी sund में, अपनी trunk में पानी डाला। और क्या किया? He blows it all over himself, और उसने अपनी जो भी body थी उसके ऊपर blows किया, पानी डाला। तो monkey ने, ये little monkey ने ये देखा तो उसने क्या बोला, I want to do that too, मुझे भी ऐसा करना है, says little monkey। okay, little monkey ने क्या बोला कि मुझे भी ऐसा करना है, bang। so क्या होता है, उसकी ये ख्वाहिश भी पूरी हो जाती है, फिनिश हो जाती है, और ये लिटल मंकी के पास क्या आ जाता है, ट्रंक भी आ जाती है, राइट। सो स्टूडेंट्स, इन नेक्स्ट वीडियो वी विल गो अहेड, राइट। थैंक यू, हैव अ नाइस डे।